सो वेलकम टू आवर चैनल ब्रोकन कोड्स। जैसा कि आप सभी को पता है कि अक्टूबर 2021 में कनिष्ठ सहायक का एग्ज़ाम हुआ था, जिसका आज UKSSC ने रिजल्ट जारी कर दिया है। सो कॉन्ग्रेचुलेशन टू दोज हु गॉट सिलेक्टेड फॉर द टाइपिंग टेस्ट। एंड जिन भी स्टूडेंट्स का सिलेक्शन नहीं हुआ है, उन्हें ये ध्यान रखना चाहिए कि आज जो स्टूडेंट यहाँ पर सिलेक्ट हुए हैं, जो भी एस्पिरेंट यहाँ पर सिलेक्ट हुए हैं, उनका भी किसी ना किसी एग्ज़ाम में कभी रिजेक्शन हुआ होगा, वो भी किसी एग्ज़ाम में फेल हुए होंगे एंड फाइनली आज जा कर के उन्हें टाइपिंग टेस्ट का मौका मिल रहा है एंड मे बी फाइनली दे विल सिलेक्ट फॉर दिस पोस्ट। तो आपको भी इन एग्ज़ाम्स के लिए अपनी कंटिन्यूटी बनाए रखनी है, क्योंकि फेलियर्स के बाद ही सक्सेस मिलती है। तो आप अपनी तैयारी, अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखें, क्योंकि अभी आने वाले समय में काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स लाइनअप हैं और होपफुली उनमें से किसी एक मेरिट लिस्ट में आपका भी नाम हो, आपका भी सिलेक्शन हो। एंड गुड लक फॉर दोज जिनका सिलेक्शन इसमें नहीं हुआ है और वो UKSSC और अदर एग्ज़ाम्स जो भी आने वाले हैं उनकी तैयारी कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि जनरल, OBC, SC ST, EWS और अदर कैटेगरीज की कट ऑफ कितनी गई है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले देखते हैं कि जनरल मेल और फीमेल कैंडिडेट की कट ऑफ कितनी गई है। तो जनरल मेल की अगर बात की जाए तो जनरल मेल की कट ऑफ गई है 65.25281 एंड ऐसे ही जनरल फीमेल की कट ऑफ गई है 57.8112 एंड जनरल डिपेंडेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर की कट ऑफ गई है 56.51429 और जनरल एक्स आर्मी की कट ऑफ गई है 49.2523। अब नेक्स्ट देखते हैं EWS मेल एंड फीमेल। तो EWS मेल की कट ऑफ गई है 59.45955 और EWS फीमेल की कट ऑफ गई है 56.80430। नेक्स्ट देखते हैं OBC मेल, फीमेल एंड एक्स आर्मी की कट ऑफ। तो OBC मेल की कट ऑफ गई है 61.44225 एंड OBC फीमेल की कट ऑफ गई है 60.66415 एंड OBC एक्स आर्मी की कट ऑफ गई है 54.17999। नेक्स्ट है SC मेल की कट ऑफ गई है 57.29239 एंड SC फीमेल, DFF एंड एक्स आर्मी की कट ऑफ देखते हैं। तो SC फीमेल की कट ऑफ गई है 52.88316 एंड SC DFF की कट ऑफ गई है 39.39611 एंड SC एक्स आर्मी की कट ऑफ गई है 36.76925। नेक्स्ट देखते हैं ST मेल एंड फीमेल की कट ऑफ। तो ST मेल एंड फीमेल की कट ऑफ इक्वल गई है 57.52846। नेक्स्ट देखते हैं PH कैटेगरी में जनरल, SC ST, OBC एंड EWS की कट ऑफ कितनी गई है। तो PH कैटेगरी में EWS की कट ऑफ गई है 51.32696 एंड ST की कट ऑफ गई है 50.54886 एंड OBC की कट ऑफ गई है 50.03013। वैसे ही जनरल की कट ऑफ गई है 48.59717 और सेम SC PH की कट ऑफ गई है 48.59717। तो दी फाइनल कट ऑफ फॉर कनिष्ठ सहायक फॉर टाइपिंग टेस्ट। आई होप यू लाइक दिस वीडियो एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।